आज दोस्तों हमारे सभी बर्ड्स हमारे घर में से चले जाएंगे और उन सबको इस बॉक्स में कैरी करके लेकर जाऊंगा और ये चीकू भी पकड़ ले तो ये बर्ड्स को पकड़ने में मदद देगा। अपनी एवरी के सबसे पहले बर्ड को मैं पकड़ने वाला हूँ और लाफिंग डव को तो मैंने हाथ से पकड़ लिया क्योंकि ये हमारा टेम बर्ड है। और दोस्तों इस टाइम जो मेरी फीलिंग थी ना वो सिर्फ मैं ही जानता हूँ और कोई नहीं। फिर मैं एवरी के बाकी सभी बर्ड्स को पकड़ने आ जाता हूँ और थोड़ी देर के बाद मैं काफी बर्ड पकड़ लेता हूँ जिसमें लाइट ब्लू कलर की बजिस फीमेल थी और येलो कलर का कॉकटेल मेल था और एक ग्रे कलर का कॉकटेल मेल था। पता नहीं दोस्तों ये अपनी आगे की जिंदगी कैसे गुजारेंगे। और फिर मैं एवरी में से थोड़े बहुत बर्ड और पकड़ लाता हूँ जिसमें ग्रे कलर का डायमंड डव का पेयर था जो कि मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद है। और जब दोस्तों मैं इन सभी बर्ड्स को लेकर जाऊंगा वो वीडियो आपको इंशाल्लाह पार्ट 2 में मिल जाएगी, लेकिन पार्ट 2 को देखने से पहले इस वीडियो को भी फॉलो और लाइक लाजमी कीजिएगा।